आइए देख लेते हैं काढ़ा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। और ये जो सारी चीज़ें हमें काढ़े में जो हम डालते हैं, ये सारी चीज़ें हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत अच्छा कर देती हैं और हमें खांसी, जुकाम, बुखार इन चीज़ों से, इन रोगों से लड़ने की क्षमता देती है। तो देखते हैं एक एक करके कि हम काढ़े में किन किन चीज़ों को डालते हैं। सबसे पहले हम हल्दी लेंगे। हल्दी में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती है। हल्दी को हम दूध के साथ भी लेते हैं। सर्दी, जुखाम, नज़ले, इसमें हल्दी बहुत फ़ायदा करती है। इसके बाद हम लेंगे अदरक। अदरक भी सर्दी, खांसी, जुखाम में काफ़ी हेल्प करती है हमको इसको ठीक करने में। इसमें विटामिन्स, मैग्नीशियम और कॉपर में होता है जो हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ा देता है। उसके बाद हम दालचीनी लेंगे। दालचीनी की तासीर गर्म होती है और ये भी सर्दी, जुकाम और खांसी में हमको रिलीफ देता है। उसके बाद मुलैठी लेंगे। मुलैठी में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक होता है जो हमारे इन्हेंस करता है हमारे इम्यून सिस्टम को। ये पेन, स्वेलिंग जैसे रोगों को कम करता है। उसके बाद हम काली मिर्च लेंगे। काली मिर्च में पाइपरिन नामक कंपाउंड होता है, इससे भी हमको सर्दी, जुखाम, खांसी इन सब में आराम मिलता है। उसके बाद हम लेंगे इलायची। इलायची को हम स्वाद के लिए यूज़ करते हैं। और फिर हम लेंगे लौंग। लौंग की तासीर भी गर्म होती है, स्वाद में तीखी होती है। ये हमें कफ, पित्त और गैस की समस्या को दूर करने में हेल्प करती है। और उसके बाद हम लेंगे तुलसी पत्ती। तुलसी पत्ती तो सभी जानते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होती है, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ इसमें भी होती हैं और इसका स्वाद काढ़े में बहुत अच्छा होता है। इसके बाद हम हनी ले लेंगे। हनी नेचुरल शुगर होता है, इसमें एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं। बॉडी में कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज इससे मिलता है और ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। हम 1 कप काढ़ा बनाने जा रहे हैं तो हम 2 कप पानी लेंगे, मतलब जितना भी हम काढ़ा बनाएंगे उसका डबल वाटर लेंगे। अब काढ़े के लिए हमने अदरक का टुकड़ा लिया है, छोटा सा अदरक का टुकड़ा लेंगे। 1 स्टिक हम दालचीनी ले लेंगे। ये मुलैठी को मैंने 20 से स्प्लिट कर लिया था, तो एक छोटा टुकड़ा हम मुलैठी का ले लेंगे। 4 से 5 दाने हम काली मिर्च के ले लेंगे। 1 छोटी सी इलायची ले लेंगे और 1 लौंग ले लेंगे। हल्दी और तुलसी के पत्ते को हम बाद में बनाते समय यूज़ करेंगे, तो इतनी चीज़ों को हम खल्लड़ में कूट लेंगे, छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। जो भी सामान हमने कटोरी में 1 कप काढ़े के लिए निकाला है उसको हम इस खल्लड़ में डाल के छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। देखिए, छोटे छोटे पीस कर लेंगे इसके। देखिए मसाला पूरा कुट गया है अच्छे से, छोटे छोटे पीसेस इसके हो गए हैं। देखिए ये मुलैठी है, ये बहुत इतना ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं होता है। इसको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। एक कप के लिए हमारे यह पूरा मसाला रेडी है। अब हम बस बनाने का प्रोसेस करेंगे। ये देखिए मसाला कूटने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, सारे फ्लेवर बहुत खुल के आते हैं काढ़े में, बहुत अच्छा लगता है। 2 कप पानी हम अपने बर्तन में डाल लेंगे और बर्तन को गैस पे रखकर गैस को लो मीडियम फ्लेम पर हिला देंगे। गैस को बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखेंगे, लो मीडियम ही रखेंगे। और जो मसाला हमने तैयार किया था वो मसाला इसमें मिला देंगे। तुलसी की पत्ती जो हमने 4 से 5 तुलसी की पत्ती ली थी उनको तोड़कर इसमें डाल देंगे। हल्दी 4 से 5 पिंच हमने जो हल्दी ली थी वो हल्दी इसमें मिला देंगे। अब इसको लो फ्लेम पर धीरे धीरे हम इसको पकने देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक कि जितना भी पानी लिया है उसका आधा ना हो जाए, तब तक हम इसको पकाएंगे।
देखिए इसमें खौल आ गई है। अब इसी तरह धीरे धीरे हम एकदम गैस को सिम पे कर देंगे और धीरे धीरे इसको पकने देंगे ताकि सारे मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। और तब तक पकाएंगे जब तक ये इसका जितना हमने 2 कप पानी लिया था वो 1 कप ना रह जाए, तब तक हम इसको पकाएंगे। देखिए अभी खौल रहा है पूरी तरह से और ये रेडी है एकदम। अब हम इसको अपने ग्लास में या कप में जिसमें भी हमको निकालना है उसमें छान के निकाल लेंगे ताकि ये जो इसमें ये मुलैठी और ये जो तुलसी के पत्ते हैं ये निकल जाएं। इसको हम निकाल लेंगे। आधा हो गया है ये। काढ़ा हमारा बन के रेडी हो गया है और मैंने इसको छान लिया है, छन्नी से छान लिया है। अब इसको 2 से 3 मिनट तक हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे ताकि हम इसमें शहद को मिला सकेंगे। इसको हम ग्लास में पोर कर लेंगे। इसको हम ग्लास में पोर कर लेंगे। ग्लास में डाल लिया है हमने। अब इसमें 2 से 3 चम्मच तक इसमें हम हनी को मिला देंगे। गरम गरम ही इसको पिएंगे हम, ठंडा नहीं होने देंगे। गरम गरम हम इसको पिएंगे। शहद को मिला दिए। शहद बहुत ही गुणकारी होता है, खांसी में बहुत हमको रिलीफ देता है। शहद मिलाकर हम इसको गरम गरम पिएंगे। काढ़ा हमारा एकदम रेडी है। आई होप आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक, एक कमेंट और एक शेयर जरूर करिएगा। और इसी तरह की यमी रेसिपीज़ को देखने के लिए हमारे चैनल यमी रेसिपीज़ को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।